Okay, so welcome to all in this class. So in this class basically we will discuss the two special function of data frame. One is called pivot function and one is called pivot table function. So today's in this class we will discuss about this pivot function and then we will discuss about this pivot table function. Now these two functions are very important function, and as the main motive of this Python pandas is for data analysis, and these two functions are especially much used for this data analysis. So these two are important function. Let's see first about this pivot function. So what do you mean by the pivot? So pivot reshape data and use unique value for indexes columns to form axis of the resulting data frame. Now focus on this term, reshape the data. Means once we have created a data frame, then we can reshape that data frame into another data frame, or we can change in the existing data frame. Reshape means we can change its columns, we can change its index, and then we can make a new data frame, or we can make changes in the existing data frame. So pivot is basically used to reshape the data frame. एक बार डेटा फ्रेम आपने बना दिया, उस डेटा फ्रेम में हमको क्या करना है, उसी के उस डेटा फ्रेम में कुछ चेंजेस करते हुए नया डेटा फ्रेम बनाना है. देन वी कैन यूज दिस पिवोट फंक्शन. हाउ वी कैन डू दिस? द सिंटेक्स ऑफ पिवोट इज वेरी सिंपल. पांडास डॉट पिवोट मीन्स द डेटा फ्रेम ऑब्जेक्ट पिवोट. देन देर आर थ्री आर्ग्यूमेंट, इंडेक्स, कॉलम्स एंड द वैल्यूज. मतलब जो नया डेटा फ्रेम हम बनाने वाले हैं, जो नया डेटा फ्रेम हम चाहते हैं, उस नए डेटा फ्रेम का जो इंडेक्स आप चाहते हैं वो इंडेक्स का नाम लिख देंगे, उस कॉलम का नाम लिख देंगे जिसको आप इंडेक्स बनाना चाहते हैं नए डेटा फ्रेम का. नए डेटा फ्रेम के जो आप कॉलम बनाना चाहते हैं उनका नाम लिख देंगे. नए डेटा फ्रेम में जो वैल्यूज़ आप रखना चाहते हैं उनका नाम रख देंगे. तो ये तीनों कॉलम लगभग वैसे ही हैं जब हम एक डेटा फ्रेम को बनाते थे. देखो एक प्रैक्टिकल के थ्रू इसको समझते हैं. सपोज एक डेटा फ्रेम मेरे पास है ऑलरेडी, import pandas as pd and I have created a data frame df. Now let's see what is the content of this file. This data frame having this data frame make from the dictionary of list. Okay, let's see. So this is the existing data frame. So pivoting ka seedha sa dimag mein yaad rakho ki ek data, matlab pehle se koi data frame hoga, usse hum kya karenge, ek naya data frame banayenge ya usi mein change karenge, usko reshape karte hue. Reshape matlab koi jo pehle column the wo hum change kar sakte hain, is tarike se kuch reshaping karenge, wo hum dekhenge ki kaise reshaping isme hogi. Okay, to ye mere paas data frame hai jo ki given hai. Is data frame ke column kya hai, date hai, city hai, temperature hai, humidity hai, और ये इसकी वैल्यूज़ हैं, और ये क्या है, इसके इंडेक्सेस हैं. दिस इज़ द सिंपल डेटा फ्रेम विच इज़ गिवन. अब मैं क्या चाहता हूँ, इसी डेटा फ्रेम को सपोज रीशेप करना चाहता हूँ, एक नया डेटा फ्रेम बनाना चाहता हूँ. तो अगर आपको कोई भी डेटा फ्रेम बनाना होता है तो तीन ही चीज़ें उसमें चाहिए. क्या चाहिए कि उसका इंडेक्स क्या रखेंगे, उसके कॉलम्स क्या रखेंगे और उसकी वैल्यूज़ क्या रखेंगे. सो सिंपल, सपोज मैं यहाँ पर पिवोट फंक्शन को यूज़ करता हूँ. पिवोट के तीन ही आर्ग्यूमेंट है, इंडेक्स, कॉलम्स एंड देन value. So it is very simple. Suppose df1 equal to df dot pivot. Now let's see what I am doing. Df dot pivot मतलब pivot function लगाना चाहता हूँ किसके ऊपर, df के ऊपर. Okay, तो df में pivot function लगेगा और जो pivoting का result आएगा, मतलब reshape होने के बाद जो data frame आएगा वो किस में जाएगा, df1 में जाएगा. और अगर आप, मतलब ये एक नया डेटा फ्रेम क्रिएट होगा df1 नाम का, और अगर आप इसी df में ही चेंज करना चाहते हैं, देन वी कैन राइट लाइक दिस, df इक्वल्स टू df डॉट pivot. तो पिवोटिंग के बाद वो df में ही चेंज हो जाएगा. अगर मैं अभी इसको ऐसे ही रन कर देता हूँ, प्रिंट df, तो ऑब्वियसली क्या होगा, एरर आएगी, क्योंकि पिवोटिंग करने के लिए कंपाइलर को कम से कम दो आर्ग्यूमेंट जरूर चाहिए कि नया जो आप डेटा फ्रेम चाहते हैं उस डेटा फ्रेम में क्या उसके इंडेक्स हो, क्या कॉलम हो, आपने कुछ यहाँ पर दिया ही नहीं है. सो ऑब्वियसली इट विल गिव्स एन एरर. सो व्हाट इज नीडेड? सो
सो वी हैव टू प्रोवाइड द इंडेक्स. अब जो नया डेटा फ्रेम आप बनाना चाहते हैं उसका क्या इंडेक्स रखना चाहते हैं, जैसे ये मेरे पास डेटा फ्रेम था, अब इसमें तो जो यूज़र डिफाइंड इंडेक्स थे 0, 1, 2, 3, 4, 5 ये थे, लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि सपोज जो नया डेटा फ्रेम बना उसकी क्या हो डेट. अब यहाँ पर इंडेक्स इक्वल्स टू उस कॉलम का नाम आएगा, ये जो चार कॉलम है इन्हीं चार कॉलम में से उस कॉलम का नाम आएगा जिस कॉलम को आप नए डेटा फ्रेम का इंडेक्स बनाना चाहते हैं. ठीक है, जैसे मैं डेट कॉलम को इसका इंडेक्स बनाना चाहता हूँ, और कॉलम्स अब उसका कॉलम किसको बनाना चाहते हैं, जैसे उसका कॉलम बनाना चाहता हूँ मैं सिटी को, और वैल्यूज उसकी मैं रखना चाहता हूँ सपोज टेम्परेचर. यहाँ पर फोकस कीजिए कि इंडेक्स, कॉलम्स और वैल्यूज तीनों जो आर्गुमेंट हैं तीनों में हमको क्या देने, कॉलम नेम देने, जो भी डिजायर्ड हम कॉलम नेम रखना चाहते हैं रिजल्ट. तो इसमें होगा क्या, देखिए इंडेक्स इक्वल्स टू डेट, मतलब जो नया जो डेटा फ्रेम होगा, या हालांकि मैं इसको पुराने में चेंज कर रहा हूँ, पिवोटेड होके जो मुझे डेटा फ्रेम मिलेगा उसका जो इंडेक्स होगा वो क्या होगा, डेट होगा, डेट कॉलम उसका इंडेक्स होगा. लेकिन आप देखो कि डेट कॉलम में क्या है, 1, 1, 2020, 5, 1, 2020, 2, 1, 2020, 2, 1, 2020. सो यू कैन सी देर आर सम वैल्यूज विच आर रिपीटिंग, जैसे 2, 1, 2020 क्या है, दो बार है, 3, 1, 2020 भी क्या है, दो बार है. तो रिजल्टिंग जो डेटा फ्रेम आएगा उसके अंदर जो इंडेक्स होगा वो सिर्फ यूनिक वैल्यू के ऊपर हो. तो यूनिक वैल्यू क्या है, जैसे 1, 1, 2020, 5, 1, 2020, 2, 1, 2020 और 3, 1, 2020, मतलब चार वैल्यूज, चार इंडेक्स इसके आएंगे. कॉलम्स इक्वल्स टू सिटी, मतलब वो जो डेटा फ्रेम होगा उसमें सिर्फ एक ही कॉलम आपको चाहिए, क्या चाहिए, सिटी चाहिए. तो उसके सिटी, अब सिटी का मतलब ये नहीं कि सिटी कॉलम उसका बनेगा, सिटी नाम का कॉलम बनेगा, नहीं, इस सिटी कॉलम में जितनी वैल्यूज हैं, दिल्ली, मुंबई और जयपुर, ये तीन यूनिक वैल्यू है, मतलब तीन कॉलम बनेंगे डेटा फ्रेम में. और उसके अंदर जो वैल्यूज आएंगी वो क्या आएगी, टेम्परेचर आएगी. देखिए इसका हम पहले आउटपुट देखते हैं फिर समझते हैं कि कंपाइलर ने इसको किस तरीके से किया है. ओके, देयर इज अ एरर. ओके, क्योंकि इसमें डुप्लीकेट एंट्री थी, एक वैल्यू को मैं इसमें चेंज करता हूँ. ये भी इस एरर के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये डुप्लीकेट एंट्री की क्यों इसमें एरर आ रही है. ओके, एक्चुअली आई एम एग्जीक्यूटिंग दिस पिवोट टेबल प्रोग्राम, दैट्स व्हाई दिस एरर इज हियर. ओके, लेट सी दिस आउट. ओके, नाउ यू सी दिस इज आर एग्जिस्टिंग डेटा फ्रेम, डेट, सिटी, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी. अब नाउ फोकस ऑन दिस आउटपुट, मतलब पिवोटिंग होने के बाद क्या मिला. अब देखो जो पिवोटेड डेटा फ्रेम था उसका इंडेक्स मुझे क्या चाहिए था, डेट चाहिए. तो डेट कॉलम के अंदर जो वैल्यूज हैं उसमें क्या देखेंगे हम कि कितनी यूनिक वैल्यूज हैं. अब देखो इसमें 1, 1, 1, 1, 2, 2, मतलब 1, 1, 2, 2020, तो एक यूनिक वैल्यू 1, 1 हुई, एक 2, 1 हुई और एक 3, 1 हुई, तो छः में से तीन ही यूनिक वैल्यू हुई. तो देखो 1, 1, 2020, 2, 1, 2020 और 3, 1, 2020, ये इसके इंडेक्स आ गए सीधे सीधे. उसके कॉलम्स मैंने क्या बोले थे, सिटी, तो सिटी कॉलम में जितनी यूनिक वैल्यूज़ हैं, दिल्ली, कोटा, मुंबई, तो ये दो बार रिपीट हुए, तो दिल्ली, कोटा, मुंबई आ गए. तो नए डेटा फ्रेम के इंडेक्स हमारे पास फिक्स हो गए और उसके कॉलम्स हमारे पास फिक्स हो गए. अब वैल्यूज क्या आएंगे, टेम्परेचर. लेकिन ये टेम्परेचर वैल्यू ऐसे ही नहीं आ जाएगी, एक तरीके से क्या हुई कि ये 1, 1, 2020 रो है और ये डेली इसका कॉलम है. तो हमको ऐसे देखना पड़ेगा कि 1, 1, 2020 जो डेट थी उसमें डेली का कितना टेम्परेचर था वो यहाँ पर आएगा, फिर 1, 1, 2020 में कोटा का कितना टेम्परेचर था वो यहाँ पर आएगा, 1, 1, 2020 में मुंबई का क्या टेम्परेचर था वो यहाँ आएगा. तो ये कैसे पता करेंगे, जैसे 1, 1, 2020 में दिल्ली का जो टेम्परेचर था वो कितना था, 16 था. तो 1, 1, 2020 में दिल्ली का जो टेम्परेचर था वो क्या था, 16 था. तो मैचिंग अगर वैल्यू है
आपको यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मैच करना पड़ेगा रो और कॉलम में। तो 1 1 20 20 मैच करा है डेली से, तो यहाँ पर 16 वैल्यू आई। फिर 1 1 20 20 को कोटा में कितनी वैल्यू है, 17, तो यहाँ पर 17 वैल्यू आई। 1 1 20 20 में मुंबई की कितनी वैल्यू, तो 1 1 20 20 में मुंबई की कोई वैल्यू नहीं है, तो वहाँ पर क्या आई, नॉन वैल्यू आई। फिर 2 1 20 20 में मुंबई की वैल्यू 18 है, तो 18 आया। डेली की वैल्यू 19 है, तो 19 आई। कोटा की वैल्यू नहीं है, तो नॉन वैल्यू आई। इसी तरीके से 3 1 20 20 में कोटा की वैल्यू 20 है, मुंबई की 21 है, और यहाँ पर नॉन वैल्यू। बात समझ में? तो एक तरीके से ये जो मतलब पिवोटिंग एक्चुअली क्या कर रही है कि जो डेटा फ्रेम हमको दिया हुआ है उसी के ही जो कॉलम्स की जो वैल्यूज़ हैं, देखो ये जो सारी जो वैल्यूज़ हैं, जैसे डेट वैल्यू थी, सिटी वैल्यू थी, तो इन वैल्यू के बेस पर हम एक नया डेटा फ्रेम बना रहे हैं, उसको रीशेप करते हैं। तो जैसा हम यहाँ पर चेंजेस करेंगे इंडेक्स, कॉलम्स और वैल्यूज़। अच्छा, इसमें वैल्यूज़ जैसे मैं मान लो वैल्यूज़ इसमें नहीं देता हूँ, सिंपल क्या दे दूँ, इंडेक्स दे दूँ और कॉलम्स दे दूँ, तो वैल्यूज़ इंडेक्स तो आ जाएगा, या जो डेट की यूनिक वैल्यू है वो आ जाएगी, कॉलम्स में सिटी की यूनिक वैल्यू आ जाएगी। लेकिन अब देखो यहाँ पर चूंकि मैंने वैल्यूज़ नहीं दिए, तो यहाँ पर दो वैल्यू, दो कॉलम और बचे, एक क्या बचा है, टेम्परेचर और एक ह्यूमिडिटी। तो मतलब अब दोनों के लिए मुझे यहाँ पर रिजल्ट मिलेगा। इसको आप एग्जीक्यूट करके देखते हैं। ये देखिए, टेम्परेचर के लिए भी मुझे दिल्ली, कोटा, मुंबई की वैल्यू मिली, और ह्यूमिडिटी के लिए भी मुझे दिल्ली, कोटा, मुंबई की वैल्यू। तो वैल्यूज़ वाला कॉलम यहाँ पर हालांकि ऑप्शनल है, अगर आप उसको नहीं मेंशन करेंगे तो वो जो कॉलम बच जाएंगे उन उनकी वैल्यूज़ आएगी, ठीक है। और अगर आप मेंशन कर देंगे तो पर्टिकुलर उसी कॉलम में जो पिवोटिंग होगी वो अप्लाई होगी। एनी डाउट, एनी क्वेश्चन यू हैव? सो देयर आर, तो सर अगर हम कॉलम में भी अगर हम कुछ नहीं लिखेंगे तो ये अपने आप आउटपुट देगा कि नहीं देगा? देखिए कॉलम तो देना जरूरी है, अदरवाइज वो किस हिसाब से उनको कैटेगराइज करेगा। जैसे मैं यहाँ पर इंडेक्स लिख देता हूँ, और सपोज मैं इसको ऐसे ही एग्जीक्यूट करता हूँ, तो एक तो मेन चीज़ है कि इसको दो आर्ग्यूमेंट चाहिए कम से कम, ये तो एरर दे रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ कर सकता हूँ कि इसमें वैल्यूज़ आर्ग्यूमेंट दे देता हूँ, वैल्यूज़ इक्वल्स टू सपोज टेम्परेचर, और मैं कॉलम आर्ग्यूमेंट नहीं देता, तो भी एरर है। तो एक्चुअली कंपाइलर को मालूम तो होना चाहिए ना कि प्रैक्टिकली वो चीज़ पॉसिबल है कि नहीं, ठीक है। तो इंडेक्स और कॉलम आर्ग्यूमेंट तो आपको देना ही देना है, वैल्यूज़ को आप ज़रूर ऑप्शनली छोड़ सकते हैं। कॉलम्स इक्वल्स टू क्या था ये, सीट, ओके। थोड़ा सा इसमें चेंज करते हैं, जैसे इंडेक्स इक्वल्स टू मैं क्या करता हूँ यहाँ पर सिटी करता हूँ, कॉलम्स इक्वल्स टू मैं क्या करूँगा यहाँ पर डेट करूँगा, ठीक है। और थोड़ा सा इसको छोटा बनाने के लिए मैं वैल्यूज़ में खाली क्या लेता हूँ, ह्यूमिडिटी लेता हूँ, ओके। नाउ यू कैन सी इन इंडेक्स इक्वल्स टू सिटी, जो सिटी की जितनी भी यूनिक वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पर आएगी, दिल्ली, कोटा, मुंबई। और चूंकि कॉलम में मैंने डेट लिखा है, तो डेट कॉलम की जितनी यूनिक वैल्यूज़ थी वो कॉलम बन जाएंगे। और फिर उस पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन के लिए ह्यूमिडिटी की क्या क्या वैल्यू एग्जिस्ट करती है वो वैल्यूज़ आ जाएंगी। जितनी भी नॉन मैचिंग वैल्यू होगी वो यहाँ पर क्या होगी, नॉन वैल्यू आएगी, ओके। एनी डाउट इन दिस? ओके, सो दिस इज क्लियर। नाउ वन थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस सर, हाँ सर, सपोज करो कि अपने 5 कॉलम्स होते हैं सर, पर अपन को 2 कॉलम की वैल्यूज एग्जीक्यूट करनी होती, तो सर अपन कैसे एग्जीक्यूट करते सर वैल्यूज? क्या क्या क्वेश्चन एक बार और क्लियर करो। सर अपने 5 कॉलम्स होते हैं, अपने सपोज करो, और अपन को किसी भी 2 कॉलम की वैल्यूज है ना एग्जीक्यूट करनी होती है सर, तो अपन कैसे करते हैं? मतलब आप इसमें सिलेक्शन लगाना चाहते हो कि पर्टिकुलर यही कॉलम आए हमारे पास रिजल्ट में?
भाई पिवोटिंग तो एक तरीके से यहाँ पर ग्रुपिंग करता है, जितनी यूनिक वैल्यूज हैं उतने आपके डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स यहाँ पर बनते हैं। लेकिन अब अगर आप उस ग्रुपिंग में भी अप्लाई करना चाहते हैं तो वो फिर पिवोटिंग से नहीं होगा, फिर उसके लिए तो डिफरेंट जो एग्रीगेट फंक्शन है, फिर वो पर्टिकुलर आप उसका जो आपका ग्रुप है उस ग्रुप में वो फंक्शन को अप्लाई कर सकते हो। जैसे हम ऐसा ऐसा जो करते थे ना, या तो df डॉट लॉग को यूज कर लो, df डॉट लॉग को आप इस्तेमाल करके पर्टिकुलर उस ग्रुप को टारगेट करो जिसके अंदर आपको उस फंक्शन को अप्लाई करना है, या फिर आप वैसे मैं df आपसे बोलना चाह रहा था कि चले कि अपन ने ना वैल्यूज में ह्यूमिडिटी दिखाया, ऐसे स्टेबिलिटी ओके। सपोज आप यहाँ पर वैल्यूज इक्वल्स टू आप क्या करना चाहते हैं, ह्यूमिडिटी एंड देन कोमा, देन यू वांट टू इंक्लूड द टेम्परेचर आल्सो। तो आप ऐसा कर दो तो दो वैल्यूज आएंगी अलग अलग, ह्यूमिडिटी डेट वाइज आपको मिल जाएगी, जो मैचिंग होगी ये टेम्परेचर होगा वो डेट वाइज मिल जाएगा। और फिर मैंने अभी पहले आपको बताया कि सही कि अगर वैल्यू आर्गुमेंट आप नहीं देते हैं तो बाय डिफॉल्ट जो बाकी कॉलम बचते हैं वो सारे उसमें आ जाते हैं, और अगर जैसे तीन कॉलम बच रहे हैं आप दो लेना चाहते हैं तो इस तरीके से स्क्वायर ब्रैकेट में आप सेपरेट करते हुए इनको दे सकते हैं। ठीक है ओके सर, देना एनी डाउट यू हैव? नो सर। ओके नाउ वन थिंग व्हिच इज वेरी इंटरेस्टिंग हियर, जैसे इसको आप ऐसे समझिएगा ओके। ये मेरे पास डेटा फ्रेम था और इंडेक्स में मैंने सिटी रखी है और कॉलम्स में मैंने डेट रखी है, तो सिटी की यूनिक वैल्यू का ग्रुप बन गया डेली कोटा मुंबई और डेट वाइज। अब जैसे डेली में 1/1/2020 को क्या डेट थी, 16 थी, डेली में 1/1 को क्या डेट टेम्परेचर था, 16 था, इस तरीके से वैल्यू यहाँ मिल गई। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि अगर एक कॉम्बिनेशन के लिए अगर आपको दो वैल्यू मिल रही है, जैसे मान लो क्योंकि पिवोटिंग में ये सबसे बड़ी दिक्कत है, जैसे डेली जो है डेली में 1/1/2020 डेट को 16 टेम्परेचर था, तो 1/1/2020 को 16 ही टेम्परेचर है। लेकिन अगर इसमें एक और रो होती जो कि 1/1/2020 में डेली को एक और टेम्परेचर होता, जैसे सपोज मैं यहाँ पर कोटा की जगह पर मतलब 1/1/2020 डेली और 16 कर देता हूँ इसको, ठीक है, तो जैसे मैं यहाँ पर कोटा की जगह पर क्या कर देता हूँ, मैं यहाँ पर डेली कर देता हूँ। तो अब एक्चुअली डेटा फ्रेम में क्या है, ओके इट इज गिविंग मी द एरर। तो एक्चुअली नाउ व्हाट इज हैपनिंग, 1/1/2020 डेली 16 एंड 1/1/2020 डेली 17। अब देखो तो उस कॉम्बिनेशन के लिए डेली 1/1/2020 के लिए अब मुझे यहाँ पर दो वैल्यू मिल रही है, 16 और 17। तो अब यहाँ पर कंपाइलर को नहीं क्लियर हो पाएगा कि वो, क्योंकि आपको एक कॉम्बिनेशन के लिए एक ही वैल्यू मिलनी चाहिए, अगर मल्टीपल वैल्यूज मिलती है तो फिर उस केस में पिवोटिंग काम नहीं करेगी। तो हर एक कॉम्बिनेशन के लिए यूनिक वैल्यू एग्जिस्ट करनी चाहिए, अगर मल्टीपल वैल्यूज होंगी देन इट विल गिव्स मी एन एरर, वैल्यू एरर। व्हाट इज वैल्यू एरर, इंडेक्स कंटेंट डुप्लीकेट एंट्री कैन नॉट रीशेप। तो दिस रीशेप इज अलाउड ओनली वेन वेन देर इज अ यूनिक वैल्यू फॉर ईच कॉम्बिनेशन, सपोज द सम वैल्यूज आर रिपीटिंग देन वी कैन नॉट डू दिस। टू रिजोल्व दिस प्रॉब्लम वी हैव दिस पिवोट टेबल फंक्शन। सो पिवोट टेबल क्या करता है कि एक्चुअली अगर एक कॉम्बिनेशन के लिए मल्टीपल वैल्यूज वहाँ पर मिल रही है तो उन मल्टीपल वैल्यूज के ऊपर वो एग्रीगेशन फंक्शन अलाउड कर देता है, एग्रीगेट फंक्शन। जैसे आपका सम हो गया तो वो क्या करेगा, उतनी यूनिक वैल्यू को सम कर देगा या उनका मीन कर देगा, या वो दूसरे जो भी फंक्शन आप अप्लाई कर रहे हैं काउंट करवाना चाहते हैं, तो जितने एग्रीगेट फंक्शन हैं वो सारे आप उसमें अप्लाई कर पाएंगे। सो पिवोट टेबल इज जनरलाइजेशन ऑफ दिस पिवोट फंक्शन। सो लेट सी दिस, सो पिवोटिंग इज डूइंग दिस, बट द प्रॉब्लम विज पिवोट इज व्हेनेवर देर इज अ डुप्लीकेट थिंग, यू कैन सी दिस इज अ एक्सेप्शन, वैल्यू एरर रेज्ड इफ देर आर एनी डुप्लीकेट्स। अब जैसे आपके एक एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आया था, जैसे आप एक क्वेश्चन के ऊपर फोकस करो, मैं साथ के साथ आपको क्वेश्चन भी बताऊंगा कि अब इसको लेके बोर्ड एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछा गया है। लेट सी दिस वन,
what will be the output of the following Python code for the given data frame commodity? Justify your answer. Product, company, price. अब ये कोई data frame दिया हुआ है, आपको इसका output बताना है कि output क्या होगा. df1 equals to commodity dot pivot, index equals to product, columns equals to company and values equals to price, print df1. अब देखो इसका आउटपुट क्या होगा कि इंडेक्स में क्या आएगा, प्रोडक्ट आएगा, तो प्रोडक्ट की यूनिक वैल्यू आएगी. अब थोड़ा सा आपको यहाँ पर पेन पेपर लेके इसकी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी कि देख, जैसे देखो आप लैपटॉप, मोबाइल और पीडीए, ये तीन यूनिक वैल्यू इसके इंडेक्स बनेंगे. कॉलम्स में क्या बन रहा है, कंपनी, तो कंपनी की यूनिक वैल्यू के लिए बनेगा. लेकिन जब आप इसको कंबाइन करेंगे तो आप देखेंगे कि लैपटॉप आईबीएम में देखो 100 वैल्यू है और लैपटॉप आईबीएम में वापस 150 वैल्यू है. तो सेम कॉम्बिनेशन के लिए अगर एक कॉम्बिनेशन वापस आ रहा है, जो इंडेक्स और कॉलम, जो दो कॉलम आपने बनाए उन कॉलम के लिए सेम नहीं आना चाहिए कॉम्बिनेशन. अगर वो आएगा तो पिवोटिंग में एरर आएगी. सो इसका आंसर क्या है, दिस विल गिव अ वैल्यू एरर सिंस पिवोट फेल्स टू हैंडल द सिचुएशन वेयर इंडेक्स कॉलम पेयर फॉर टू रोज आर सेम. Here laptop IBM is repeated for two rows, so this is the answer. Okay, is it clear or not? So let's see what is pivot table. So pivoting is very simple, pivot function is very simple. It is just reshape the existing data frame into another data frame. और जो नया data frame बनता है उसमें हम क्या choose कर सकते हैं कि उसका index क्या बनाना है, उसका columns क्या बनाना है, उसकी values क्या बनानी है. उसके लिए आप जो पुराना डेटा फ्रेम था उसके कॉलम सेलेक्ट कर लेते हैं, उनकी हर एक यूनिक वैल्यू के लिए नए डेटा फ्रेम में नए इंडेक्स, नए कॉलम और वैल्यूज बन जाते हैं. प्रॉब्लम क्या थी, प्रॉब्लम ये थी कि हर एक कॉम्बिनेशन के लिए जो कॉम्बिनेशन आपका इंडेक्स और कॉलम का हो रहा है उसके लिए यूनिक वैल्यू मिलनी चाहिए. यूनिक वैल्यू नहीं मिलती तो फिर आप पिवोट टेबल फंक्शन को यूज़ करेंगे तो एरर नहीं आएगी. पिवोट टेबल का जो मेन पर्पज़ है वो क्या है, पिवोट टेबल इज़ यूज टू समराइज एंड एग्रीगेट डेटा इनसाइड डेटा फ्रेम. सो मेन चीज़ यही है कि जब मल्टीपल वैल्यूज आती है तो उसको आप समराइज या एग्रीगेट करने के लिए पिवोट टेबल को यूज़ कर सकते हैं. और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बोर्ड एग्जाम में या इसके पहले प्री बोर्ड एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे गए. सिंटेक्स क्या है, या तो पांडास डॉट पिवोट टेबल, पिवोट अंडरस्कोर टेबल, डेटा मतलब डेटा फ्रेम का नाम आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे pd डॉट पिवोट टेबल कर दें और यहाँ पर डेटा फ्रेम का नाम लिख दें df, या फिर आप df डॉट पिवोट टेबल कर सकते हैं, दोनों का एक ही मतलब है. मेन चीज़ ये है कि इसमें चार आर्गुमेंट इम्पोर्टेंट है. एक है हमारा इंडेक्स, वैल्यूज, इंडेक्स, कॉलम्स वही हैं, लेकिन इसमें एक नया आर्ग्यूमेंट है AGG func, मतलब कौन सा आप एग्रीगेट फंक्शन अप्लाई करना चाहते हैं जब आपको मल्टीपल वैल्यूज मिलती है कॉम्बिनेशन के लिए. तो बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू क्या है, मीन, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट उन मल्टीपल वैल्यूज़ का मीन निकलता है, एवरेज निकलता है. आप चाहें तो इसको चेंज भी कर सकते हैं. अब इसमें बिल्कुल ध्यान से इसको समझना, थोड़ा सा ये कॉम्प्लेक्स है लेकिन अगर साथ के साथ आप समझेंगे तो आपको समझ में आएगी चीज़. ओके, तो अब मैं थोड़ा सा ये जो मेरा एग्जाम्पल था इसको मैं चेंज कर रहा हूँ. अब चूंकि मुझे वैल्यूज़ वैसी रखनी है डेटा फ्रेम में ताकि वो रिपीटेशन उसमें हो, इस वजह से मैंने दूसरा डेटा फ्रेम बनाया है. लेट सी, दिस इज द डेटा फ्रेम. ओके, यहाँ पर भी वन ही है. ओके, सो दिस इज द डेटा फ्रेम विच इज गिवन, इट इज एग्जीक्यूटिंग, लेट्स गेटिंग द आउटपुट. ओके, डेट, सिटी, टेम्परेचर. नाउ इन दिस यू कैन 1/1/2020 डेली में टेम्परेचर 16 है, 1/1/2022 डेली में फिर टेम्परेचर 17 है. ऐसा हो सकता है कि मॉर्निंग में टेम्परेचर 16 था, मतलब एक डेट में एक शहर के दो रिकॉर्ड मुझे हैं, तो हो सकता है मॉर्निंग और इवनिंग के दो रिकॉर्ड हो. तो पिवोट से ये काम नहीं होगा. अगर मैं डेट को इंडेक्स बनाऊंगा, सिटी को कॉलम बनाऊंगा तो सेम वैल्यू मिलेगी तो एरर आएगी इसमें. तो अब जैसे मैं क्या चाहता हूँ यहाँ पर, मेन पिवोट टेबल का जो मेन मोटिव है वो क्या है, मतलब समराइज करना डेटा, एग्रीगेशन करना. तो जैसे सपोज मैं यहाँ पर चाहता हूँ, व्हाट आई वांट द एवरेज टेम्परेचर फॉर ईच सिटी, एवरेज टेम्परेचर फॉर ईच सिटी, जैसे दिल्ली का एवरेज टेम्परेचर कितना है.
मुंबई का एवरेज टेम्परेचर कितना है, जयपुर का एवरेज टेम्परेचर कितना है। तो जब भी आप, अब देखो एवरेज टेम्परेचर फॉर ईच सिटी, ईच सिटी मतलब सिटी कॉलम मुझे इंडेक्स में चाहिए, तो सिटी कॉलम की जितनी भी यूनिक वैल्यूज़ हैं उनको वो अपने आप पता करेगा, और उनके लिए क्या चाहिए, मुझे एवरेज टेम्परेचर चाहिए। तो चाहिए क्या मुझे, टेम्परेचर की एवरेजिंग चाहिए, मतलब वैल्यूज़ में मुझे क्या चाहिए, टेम्परेचर चाहिए। कैसे मैं इसको कर सकता हूँ, डी एफ इक्वल्स टू डी एफ डॉट पीवोट टेबल, नाउ सपोज इंडेक्स इक्वल टू सिटी एंड देन वैल्यूज इक्वल्स टू टेम्परेचर। लेट फिनिश दिस एंड देन प्रिंटिंग अगेन अ डेटा फ्रेम आफ्टर दिस रिजल्ट ऑफ दिस पिवोट टेबल। ओके, नाउ यू कैन सी इन द रिजल्ट। अब देखो पिवोट टेबल का आउटपुट कैसे करेंगे, आपने इंडेक्स इक्वल्स टू क्या लिखा है, सिटी लिखा है, तो सिटी की जितनी यूनिक वैल्यूज हैं वो आपको आउट जो रिजल्टिंग डेटा फ्रेम के इंडेक्स में मिलेगी, दिल्ली, जयपुर और मुंबई, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। वैल्यूज़ में क्या है आपको, टेम्परेचर। तो अब देखो जो दिल्ली है, अब दिल्ली की, अब चूंकि आपने यहाँ पर कोई कॉलम दिया नहीं है, तो कोई कॉलम आपने दिया नहीं है, तो जो वैल्यू आ रही है उसी वैल्यू का कॉलम उसमें बन जाएगा, ठीक है। तो चूंकि यहाँ पर किसी कॉलम, क्योंकि मेरा क्वेश्चन ऐसा था कि मुझे हर एक सिटी के लिए मुझे एवरेज टेम्परेचर चाहिए था, तो मुझे क्या चाहिए, टेम्परेचर ही चाहिए। सो ऑब्वियसली जो आप जो वैल्यू यहाँ पर आएगी उसी का ही यहाँ पर कॉलम भी डिस्प्ले हो रहा है। सो देखो डेली में मुझे एक वैल्यू टेम्परेचर की मिल रही है 16, एक वैल्यू मिल रही है मुझे 17, तो इन दोनों का एवरेज हो गया देखो यहाँ पर 16.5। मुंबई में 18 और 19 मिल रहा है तो 18.5, और जयपुर में 20-21 मिल रहा है तो 20.5। बात समझ में आएगी नहीं? तो अगर आपको इस तरीके का क्वेश्चन सोल्व करना है कि पर्टिकुलर सिटी वाइज टेम्परेचर चाहिए या डेट वाइज टेम्परेचर चाहिए, क्या चाहिए, डेट वाइज एवरेज टेम्परेचर चाहिए, तो क्या करूँगा, इंडेक्स इक्वल्स टू डेट देन वैल्यूज इक्वल्स टू टेम्परेचर। सो डेट वाइज मुझे एवरेज टेम्परेचर मिल जाएगा, डेट वाइज एवरेज ह्यूमिडिटी चाहिए, या फिर अब जैसे मुझे एवरेज नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, डेट वाइज टोटल टेम्परेचर चाहिए, तो क्या करता हूँ, ए जी जी फंग इक्वल्स टू सम, तो क्या करेगा, डेट वाइज टोटल टेम्परेचर देगा। आप देखेंगे 1/1/2020 को इट इज एग्जीक्यूटिंग, अभी आउटपुट इसका आया नहीं है। ओके, सो नाउ यू कैन सी 1/1/2020 को देखो 33 आया है, फिर 37 और फिर 41। तो ए जी जी फंक अगर आप जो इसके पहले जो मीन के अलावा अगर आप दूसरा फंक्शन अलाउड करना चाहते हैं तो ए जी जी फंक को आप यूज़ कर सकते हैं। मेन हमारे एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो इन्हीं तीन आर्गुमेंट से हमारे हो जाते हैं, इंडेक्स, वैल्यूज़ और एजीजी फंक्शन। इसमें कॉलम्स जो आर्गुमेंट है उसका ज़्यादा उपयोग नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप कॉलम्स को यूज़ करते हैं, क्योंकि आउटपुट में जो वैल्यूज़ आप लिखते हैं वो कॉलम उसमें आ जाता है, लेकिन अगर आप कॉलम्स को बाउंड करना चाहें, जैसे आप देखो इसमें मिक्सिंग करते हैं। अब जैसे देखो कॉलम का इसमें मतलब क्या है, कॉलम का मतलब यह है कि जैसे 1/1/2020 को टोटल टेम्परेचर 33 था, लेकिन ये जो टोटल टेम्परेचर 33 है ये किस किस शहर में हुआ, सपोज जैसे मान लो यहाँ तो खैर दिल्ली एक ही शहर है, लेकिन मतलब एक तरीके से जो ग्रुप बनाया उसका फिर आपको सब ग्रुप बनाना है, इसको समझो। जैसे मैं इसमें कॉलम्स इक्वल्स टू क्या कर देता हूँ, सिटी कर देता, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो टेम्परेचर 33 आ रहा है इसकी स्प्लिटिंग होगी, यहाँ पर एक्चुअली क्या कॉलम बन जाएंगे, यहाँ पर तीन कॉलम बन जाएंगे, दिल्ली, मुंबई और जयपुर, और फिर इस 33 की इन तीनों के लिए जो स्प्लिटिंग थी वो आएगी, क्योंकि अब जैसे दिल्ली के लिए तो था ये 16-17 तो वो आ जाएगा, लेकिन बाकी के लिए नहीं था तो वहाँ पर नॉन वैल्यू आ जाएगी। ओके, इसको रन कर, आप देखिए कि इंडेक्स इक्वल्स टू डेट
तो ये इंडेक्स आ गए तीन, तीन कॉलम यहाँ पर बन गए डेली जयपुर मुंबई। तो डेली के लिए कितना था ये 33 था, जयपुर के लिए कुछ नहीं था, मुंबई के लिए कुछ नहीं था, नॉन वैल्यू आ गई के लिए 2 लाइक दिस। तो यहाँ तो टेम्परेचर है अंदर, तो जो वैल्यूज है वो तो टेम्परेचर की है, लेकिन उसकी स्प्लिटिंग हो गई पर्टिकुलर इस ग्रुप के हिसाब से, सिटी के हिसाब से। हालांकि इसकी हमको नीड नहीं होती है, ठीक है। तो एक ग्रुप के अंदर ये फर्दर हमारा सब ग्रुप बन रहा है। दिस इज अबाउट दिस पिवोट टेबल फंक्शन एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ लेट्स सी सम क्वेश्चंस, हाउ द क्वेश्चन आस्क इन अ प्री बोर्ड एंड बोर्ड एग्जामिनेशन। सो आई हैव प्रिपेयर्ड अ सैंपल क्वेश्चंस हियर। नाउ लेट्स सी दिस क्वेश्चन। एन ईएमपी टेबल कंटेंट द फॉलोइंग डेटा। नाउ अ टेबल इज गिवन टू यू, द टेबल नेम इज ईएमपी। यूजिंग अबाउ टेबल क्रिएट अ डेटा फ्रेम कॉल्ड डीएफई। एक डेटा फ्रेम बनाना है, चलो ये तो बन ही जाएगा, इसको आप बना देंगे। नाउ लेट सी द सेकेंड क्वेश्चन, डिस्प्ले द डिपार्टमेंट वाइज टोटल सैलरी। ओके, आई एम ओपनिंग अ नोट पैड। डिस्प्ले द डिपार्टमेंट वाइज टोटल सैलरी, तो किसके वाइज? डिपार्टमेंट वाइज, मतलब इंडेक्स में क्या चाहिए? डिपार्टमेंट वाइज। और क्या चाहिए? टोटल सैलरी चाहिए। तो पहले तो क्वेश्चन को देखो आप, डिपार्टमेंट वाइज टोटल सैलरी, मतलब हमको ग्रुपिंग करनी है हर एक डिपार्टमेंट के लिए। जैसे अगर मैं इस क्वेश्चन को देखूँ डिपार्टमेंट वाइज, तो डिपार्टमेंट की जितनी यूनिक वैल्यू, जैसे रिसर्च, तो रिसर्च के देखो 1 रिसर्च 2 रिसर्च 3 रिसर्च 4 रिसर्च, इन सब की टोटल सैलरी आनी चाहिए। फिर सेल्स, मतलब इस डिपार्टमेंट कॉलम की जितने ये डिपार्टमेंट है, इनकी हर एक यूनिक वैल्यू के लिए टोटल सैलरी मुझे चाहिए। तो इनकी इस डिपार्टमेंट के हर एक यूनिक डिपार्टमेंट के ग्रुप बन जाने चाहिए। तो ग्रुपिंग किससे करेंगे हम? ऑब्वियसली हम पिवोट टेबल से करेंगे। पिवोट टेबल यूनिक वैल्यू की ग्रुपिंग ही करता है और फिर उस पर्टिकुलर ग्रुप में एग्रीगेट फंक्शन को अप्लाई करता है। कैसे करूँगा मैं इसको? डेटा फ्रेम का नेम क्या है मेरे पास? डी एफ ई डॉट पिवोट टेबल, ठीक है। सिंपल, इंडेक्स क्या चाहिए मुझे? इंडेक्स क्या चाहिए इसमें? डिस्प्ले द डिपार्टमेंट वाइज, तो इंडेक्स क्या होगा इसका? डिपार्टमेंट, ठीक है। और क्या चाहिए मुझे? वैल्यूज क्या है? डिपार्टमेंट वाइज टोटल सैलरी, तो चाहिए क्या मुझे? वो क्या है? मेरी वैल्यूज। तो क्या चाहिए मुझे? वैल्यूज इक्वल्स टू सैलरी। इसको मैं यहीं पे बंद कर दूंगा अगर मुझे मीन चाहिए होता, लेकिन मुझे क्या चाहिए? टोटल सैलरी चाहिए। तो मैं क्या करूंगा इसमें? ए जी जी फंक इक्वल टू सम। दिस इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। ओके, सिमिलरली डिस्प्ले द डिपार्टमेंट वाइज एवरेज सैलरी। दिस इज द सेकेंड क्वेश्चन। What is the answer? Again, very simple. Now there is no need to give the AGG fung, or we can write here mean. Tanmay, is it clear or not? Yes, sir. In next question, display the department wise total and average salary. Now we need two things. Means total salary also as well as the average salary also. तो इन दिस AGG फंक वी कैन मेक टू मोर फंक्शन। जैसे मीन, एक क्या चाहिए मुझे? सम चाहिए। तो मैं क्या लिख दूंगा यहाँ पर? सम भी चाहिए मुझे और क्या चाहिए मुझे? मीन भी चाहिए। तो ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट में देके कर सकता हूँ। तो ये जो था मेरा, जैसे यहाँ पर सम भी चाहिए और मुझे, एक मिनट मैं इसको कॉलम्स को तो इसमें से हटाता हूँ। डेट वाइज मुझे टेम्परेचर चाहिए, लेकिन मुझे सम भी चाहिए और उसका मीन भी चाहिए। तो आप इस तरीके से दे सकते हैं, ठीक है। तो लाइक दिस यू कैन डू। लेट सी द आउटपुट। सो इट विल गिव्स मी फॉर यूनिक डेट वी हैव अ टेम्परेचर, एंड फॉर ईच टेम्परेचर इट गिव्स मी द टू वैल्यूज। फर्स्ट इज, यू कैन सी नाउ वी हैव टू कॉलम्स, वन फॉर दिस सम एंड वन फॉर दिस मीन। दिस इज अ सम एंड दिस इज द मीन। एक साथ आप कई सारी चीजें कर सकते हैं इसमें। तो मैं बता रहा था इसको,
display the department wise total and average salary. So we can do this. Department wise means index equals to department. क्या चाहिए? सैलरी चाहिए, क्या क्या चाहिए? टोटल और एवरेज चाहिए, मतलब सम और मीन फंक्शन चाहिए. नाउ डिस्प्ले द डिपार्टमेंट वाइज मैक्सिमम एंड मिनिमम सैलरी. सो इट्स वेरी सिंपल, यहाँ पर क्या कर दूंगा मैं मैक्स और यहाँ पर क्या कर दूंगा मैं मिन. तो वो मुझे क्या मिल जाएगा? मैक्सिमम सैलरी मिल जाएगी और मुझे मिनिमम सैलरी मिल जाएगी. ठीक है, तो इसमें इनके आंसर भी दिए हुए. देखो ये बच्चों, इसके जो आंसर में ये क्या है, पी डी डॉट पीवोट टेबल और डी एफ ई. तो ये भी एक तरीका है, पी डी डॉट पीवोट टेबल, यहाँ पर डेटा फ्रेम का नाम लिख दीजिए, या फिर डायरेक्ट आप डी एफ ई डॉट पीवोट टेबल कर देंगे तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती. इंडेक्स इक्वल्स टू वैल्यूज इक्वल्स टू ए जे जी फंक इक्वल्स टू. नाउ इसमें एफ क्वेश्चन नहीं आया लगता है ना, एफ भी इसमें क्वेश्चन है, एफ का, जबकि इसमें आंसर दिया हुआ. अगर दो चीज़ एक साथ चाहिए, जैसे डिपार्टमेंट वाइज एंड जॉब वाइज, डिस्प्ले द डिपार्टमेंट एंड जॉब वाइज मैक्सिमम सैलरी, तो वाइज के पहले अगर दो मल्टीपल कॉलम है तो आप ऐसे इंडेक्स इक्वल्स टू दोनों मल्टीपल कॉलम्स को लिख देंगे. ठीक है, और फिर बाकी पीछे का ये सेम रहेगा. एक क्वेश्चन ये भी देखो, ये भी बोर्ड एग्जाम में पूछा हुआ है. अ डेटा फ्रेम टी डी स्टोर डेटा अबाउट टूरिस्ट टू अ विजिटिंग प्लेस फर्स्ट फ्यू रोज. तो एक डेटा फ्रेम दिया हुआ है टी डी नाम का, ईयर है, मंथ है, टूरिस्ट है. अब क्वेश्चन है कंप्यूट टोटल टूरिस्ट पर ईयर, पर ईयर, पर ईयर टोटल टूरिस्ट चाहिए. इंडेक्स इक्वल्स टू ईयर, वैल्यू नहीं आएगा, वैल्यूज आएगा. इंडेक्स इक्वल्स टू ईयर, वैल्यूज इक्वल्स टू टूरिस्ट, क्योंकि टूरिस्ट चाहिए. और क्या चाहिए? टोटल चाहिए. तो ए जी जी फंक इक्वल्स टू सम. कंप्यूट एवरेज टूरिस्ट पर मंथ, पर मंथ, तो मंथ वाइज चाहिए, मंथ वाइज चाहिए, मतलब इंडेक्स में क्या आएगा? मंथ आएगा. ये गलत है इसका आंसर. इंडेक्स में क्या आएगा? यहाँ पर मंथ आएगा. वैल्यूज इक्वल्स टू टूरिस्ट और ए जी जी फंक इक्वल्स टू मीन. समझ में आ गई ये बात? सो दिस इज ऑल अबाउट दिस पीवोट टेबल एंड पीवोट फंक्शन. और मैंने आपको इसमें क्वेश्चन भी बताया कि एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं.